Good morning, students. I hope you are all fine. I am longing to see you in the class, but I think so God does not wish that I should see you. I don't know what is what, but we'll pray to God that he should help us, that my dear students should come to school, because it is always better for a teacher or instructor or any in charge that the children should be in front. If the children are in front of us, we can understand what is your problem. Do not worry. I have taught you lesson number 1, lesson number 3. This second lesson is going on. I hope there is no difficulty at all as I am explaining you. But if you have any difficulty, I am going to take a Zoom meeting, or every day I am in the school from 10:30 to 2. Without making rush, you can also come sometime to meet me with your difficulties. I will take Zoom meeting, in that I will answer you. If you come here, I will answer you. I will solve your difficulties. But as per my knowledge, what I have explained you, I don't think there will be any difficulty. God bless you. And we will start with our lesson, that is on page number 13. As I told you in the previous period, the two boys were sitting under the bridge. They were holding each other to get warm, since it was very cold and it was raining. A policeman came, told them to go home. The policeman was not knowing that they don't have a house. The prince standing on the pillar observed it. The swallow came to know that they are not having house. The swallow came and told the prince. Now we will see what happens further. When he heard this, the prince was very sad. What did the prince hear? He that these two boys, having no clothes, no warm clothes, they are wet with the rain. So the prince was sad hearing all these things from the swallow. "I have no jewels left," he said, "but my clothes are made of gold. You must peck off a bit and give to those poor children." Now see, his eyes have been removed, the diamonds, jewels on the sword is removed. He says that now I have no jewels left, but my clothes are made of gold. Mere kapde sunne ke bane hue, gold. Do you wear gold clothes? No. Do I wear gold clothes? No. But the king had golden clothes. So he told the swallow, "Peck little piece of my golden clothes and go and give it to the poor people." मेरे जो कपड़े सुनने के बने हुए हैं, उसका एक एक टुकड़ा ले जाकर गरीब को दे दो. Every day the swallow saw someone who needed help, and before long all the gold from the prince's clothes had been given away. Every day the swallow was seeing there is difficulty with some people, there is some problem with the poor people. This swallow would peck little piece of gold of cloth, the clothes on the body of the king, and go and give it to them. He stood on the top of his pillar, looking dull and grey. Now see, when I wear nice things on my body, like rings, chain, watch, my clothes are up to date, hum acche dikhte. But when you are wearing torn shirt, torn pant, no ornaments on your fingers, or no chain in your neck, kuch tumhare paas nahi hai, you will look very shabby. You look very handsome when you are wearing up to date clothes. Bahut acha sundar dikhte ho jab tum acche kapde pehnte. Fate purane kapde pehnne ke baad aap acche nahi dikhoge. Usi tarah se ye raja ke jab kapde, gold ke kapde, us पंची ने थोड़ा थोड़ा ले जाके गरीब लोगों को दिया, तो वो खाली
वो लीड का बना हुआ है, ऐसा ही वो दिखता था कि खाली एक लोहे का पुतला खड़ा हुआ है। और वो राजा जब उसका अंग पर के सब जवाहरात सोने के कपड़े निकल गए तो वो खाली एक लोहे का पुतला वहाँ पे खड़ा था। वो बहुत फिक्का और एकदम अलग दिख रहा था। बट द फेसेस ऑफ द पुअर चिल्ड्रन वर नो लॉन्गर वाइट, देयर चिक्स वर रेड एंड देयर थिन आर्म्स एंड लेग्स ग्रू नाइस एंड राउंड, दे नो लॉन्गर हैड टू बेग फॉर ब्रेड। जब ये दोनों लड़कों को वो पंछी ने राजा के सोने के कपड़े के सोने के टुकड़े जाके उनको दिया तो क्या हुआ, देयर चिक्स वर रेड, उनकी जो ये गाल है वो लाल बन गए। क्यों बन गए? देखो हमारे पास पैसे नहीं है तो हम नाराज़ रहते हैं, मगर जब किसी में पैसे होते हैं हम लोग खुश रहते हैं, हम लोग तंदुरुस्त दिखते हैं। उसी तरह से उन बच्चों के ये जो गाल है लाल हो गए और उनके चबाहत पैर जो बारीक थे वो मोटे दिखने लग गए और वो अच्छे तंदुरुस्त दिखने लग गए। दे वर नो लॉन्गर हैड टू बेग फॉर ब्रेड, और वो रोटी के लिए उनको कुछ मांगना नहीं पड़ा। देन द स्नो केम, उसके बाद बर्फ गिरने लगा। लिटिल सॉरो गॉट कोल्डर एंड कोल्डर, वो जो पंछी था छोटा पंछी ठंडी, उसको ठंडी भरते गई, उसके आंग में ठंडी भरते गई क्योंकि बर्फ गिर रहा था। बट ही कुड नॉट गो अवे फ्रॉम द प्रिंस, मगर वो प्रिंस को उस राजपुत्र को छोड़ के नहीं जा सका। एट लास्ट ही न्यू दैट हीज एंड हैड कम, और वो पंछी को समझ में आया कि दैट उसका समय नज़दीक आ चुका है, उसका समय नज़दीक आ चुका है, उसको वहाँ से वो जा नहीं सकता है, ठंडी से वो मरा जा रहा है, ठंडी से वो मरा जा रहा है। और वो राजा के दोनों आँख नहीं थे, ही डिडंट हैव टू आईज, हिज क्लोथ्स वर ऑल टेकन अवे, गोल्ड क्लोथ्स, सो ही थॉट दैट ही कैनॉट लीव द प्रिंस। और वो पंछी समझ रहा था क्या उसका अंत होने वाला है, ही इज गोइंग टू डाई। Why? Because animals, birds, and also human being cannot suffer by cold. Human beings, they wear warm clothes. But what about animals? What about the birds? They cannot. So it was so cold, so the Solo thought that it was his end. Goodbye, dear prince. Kya bola? Goodbye. Hum bolte na bye bye karte jaane ke time. He whispered as he fell at the statue's feet. He whispered, धीरे से, whisper बोले तो धीरे से बोलना, उसने धीरे से बोला। क्यों धीरे से बोला? वो तंदुरुस्त नहीं था, he was not strong. He became bad, worse with the cold. दुबला हो गया था, ताकत नहीं रही थी ठंडी की वजह से, तो उसने whispered, he slowly told the king, the prince, that goodbye, and he fell at the statue's feet. उसने उसको बाय किया, मेरा अंत होने वाला है ऐसा पंछी को मालूम था। ही न्यू दैट इज गोइंग टू डाई, सो बिफोर ही कुड डाई ही सेड बाय टू द प्रिंस एंड ही फेल एट हिज फीट, उसके पैरों में गिर गया। गुड बाय रिप्लाइड द प्रिंस, प्रिंस ने भी गुड बाय किया उसको। एंड समथिंग ब्रोक इन इनसाइड हिम, इट वॉज हिज हार्ट, और कुछ तो भी उस पुतले के अंदर टूट गया। क्या टूट गया? वॉट वॉज ब्रोकन Inside the statue, that was his heart, उसका हृदय, उसका दिल टूट गया। क्यों टूट गया? क्योंकि उसने देखा कि उसका दिल टूट गया। किसके वजह से? कि ये पंछी ने इतने मेरे लिए काम किया, this solo had worked for me so much, but at last he is dead. Next day, the mayor and the town councillor passed by the pillar and looked up at the statue. दूसरे दिन क्या हुआ? The mayor बोले तो नगर अध्यक्ष, जैसे अपने गांव में नगर अध्यक्ष होते हैं, म्युनिसिपैलिटी में, ग्राम पंचायत में सरपंच होते हैं, एंड काउंसिलर बोले तो नगर सेवक, जो अपने नगर हर वार्ड में ख्याल रखते हैं साफ सफाई के बारे में, पानी के बारे में, लाइट के बारे में, दे लुक आफ्टर द लाइट, they look after the cleanliness, they are called as councillor, nagar sevak. वहाँ से जा रहे थे, they were passing that side, and they looked up at the statue. उन्होंने उस
मूर्ति के पास देखा, उस पुतले के पास देखा। डियर मी, उन्होंने बोले, अरे बाप रे, हाउ शैबी आवर प्रिंस लुक्स, कितना गंदा हमारा राजपुत्र दिख रहा है। हाउ शैबी इज लुकिंग, हिज आईज आर स्टोलन, क्योंकि उनको स्टोरी मालूम नहीं थी, दे डिड नॉट नो द फैक्ट, सो दैट इज वाई दे आर सेइंग कि देखो उसका हालत कैसा हुआ है, आँख ही निकाल दिए, समबड़ी हैज रिमूव्ड हिज आईज, सब हीरे जवाहरात उसके आंख पर से निकाल दिए, उसके जो सुने के कपड़े बने थे, जो गोल्ड क्लोथ्स वर देयर, दैट ऑल्सो इज बिन टेकन अवे, एंड ही इज लुकिंग शैबी, बहुत गंदा लग रहा है। ही सीम्स टू हैव लॉस्ट ऑल हिज ज्वेल्स एंड समवन हैज स्टोलन हिज गोल्ड क्लोथ्स, उसके जो शरीर पे, उसके जो तलवार पे जो हीरे जवाहरात थे, उसके जो गोल्ड के कपड़े थे, ऑल द गोल्डन क्लोथ्स, ऑल हिज ज्वेल्स आर स्टोलन बाय समबडी, किसने तो भी चोर के लेकर गए, बिकॉज दे वर नॉट नोइंग वॉट द किंग हैज डन एंड वॉट द सोलो हैज डन एंड हु हैज टेकन द थिंग्स एंड गिवन टू हुम, किसको दिए, किस लिए लेकर गए, ये काउंसिलर और मेयर को नहीं मालूम था। एंड लुक, देर इज अ डेड बर्ड एट हिज फीट, और देखो एक मरा हुआ पंछी उसके पैर के पास पड़ा हुआ है। वी कांट हैव दैट हियर, इट मस्ट बी टेकन अवे एट वंस, और ऐसा गंदा पुतला बिना कुछ हीरे जवाहरात का, बिना गोल्ड कपड़े का, विदाउट एनी गोल्ड क्लोथ्स, विदाउट एनी ज्वेल्स, अ शैबी, एक लोहे का पुतला, लीड विच वॉज मेड ऑफ लीड, लोहे का पुतला, उसको हम यहाँ पे नहीं रख सकते। वी वुड बेटर टेक द स्टैचू डाउन, सेड द अनदर काउंसिलर, दूसरा एक नगर सेवक बोला, हम इसको यहाँ से निकाल देंगे, यहाँ पर इसको रखेंगे नहीं, वी कैनॉट कीप दिस स्टैचू हियर, वेल पुट अप द बेटर वन इन इट्स प्लेस, हु शैल बी पुट दिस टाइम, अभी हम लोग क्या करेंगे, इस पुतले को, विद्रूप पुतले को, शैबी पुतले को वी विल रिमूव एंड वी विल पुट सम अनदर स्टैचू हियर, अभी हम किसका डालेंगे, किसका पुतला वहाँ पर रखेंगे, हुज स्टैचू वी विल पुट, माइन ऑफकोर्स, सेड द मेयर, मेयर क्या बोला, नगर अध्यक्ष क्या बोला, मेरा पुतला रखो, मैं अभी नगर अध्यक्ष हूँ तो मेरा पुतला यहाँ पर रखा जाए। दे टुक डाउन द प्रिंस स्टैचू एंड मेल्टेड द लीड टू मेक न्यू वन, उन्होंने वो लोहे का, मैं बताया था सीसा, लोहे का एक प्रकार होता है, उसको उन्होंने पिघलाने के लिए डाल दिया और उसका वो पिघलने के बाद नया बनाने का सोचा, दे थॉट ऑफ मेकिंग अ न्यू। When the workman found a broken heart inside that would be not melt, और जब वो पूरा पुतला पिघलने के लिए भट्टी में डाल दिया गया, इन अ फर्न्स, जहाँ पे लोहा पिघलाते हैं वहाँ पे डाला गया, when they are put into the furnace to melt the statue, they found a heart, उनको उनका वो पुतले में से उसको उनको दिल मिला, हृदय मिला, so they threw it on the dust heap where the little bird Solo was lying, और जहाँ पे वो मरा हुआ, उन्होंने वो दिल निकाल लिया क्योंकि वो पिघल नहीं रहा था, it was not melting, so they removed it and they threw it on the heap of a dust, जहाँ पे बहुत सारा भंगार पड़ा हुआ था, सब लोहे का भूसा कचरा पड़ा हुआ था, और वहाँ पर वो पंछी भी पड़ा हुआ था जो मरा हुआ था, जब उन्होंने पुतला निकाला, when they removed the स्टैचू, दे रिमूव द डेड बर्ड ऑल्सो एंड दे थ्रू इट ऑन वन ऑफ द हीप ऑफ डस्ट, जहाँ पे सब कचरा वगैरह जमा था वहाँ पे उसने वो पंछी को फेंक दिया। नाउ व्हेन द हार्ट ऑफ द किंग वॉज नॉट मेल्टिंग, दे रिमूव दैट हार्ट एंड थ्रू इट ऑन द डस्ट, दे थ्रू इट ऑन द डस्ट वेयर, डस्ट हीप मीन्स जहाँ पर सब कचरा इकट्ठा था, लोहे का टुकड़े, भंगार, उसमें उसने डाल दिया जहाँ पर वो पंछी भी मरा हुआ पड़ा था। दैट नाइट गॉड टोल्ड हिज एंजल्स, उस रात को भगवान ने अपने दूतों से कहा, गॉड टोल्ड हिज एंजल्स, ब्रिंग मी द टू मोस्ट प्रेशियस थिंग्स इन दिस टाउन, भगवान ने अपने, खुदा ने, भगवान ने, गॉड टोल्ड द टोल्ड हिज एंजल्स, उसके दूतों से कहा, जाके मेरे लिए दो ऐसी चीज महत्वपूर्ण, कि प्रेशियस,
जिसकी कीमत ना हो, प्रेशियस, सबसे ज़्यादा कीमत जिसकी कीमत हो, ऐसे दो चीज मेरे लिए लेकर ले आओ। दे ब्रॉट हिम द ब्रोकन हार्ट एंड द डेड सॉलो। ये दूतों ने क्या किया, उस राजे का हृदय, दिल जो उस लोहे पिघलने के जगह में डाला गया था, वो पिघला नहीं था, उन्होंने उसको उठा के कचरे पर फेंक दिया था। दे हैड थ्रोन ऑन द डस्ट हीप। ऐसा दिल और वो मरा हुआ पंछी भगवान के पास उसके दूत लेकर आए थे। दिस एंजल्स ब्रॉट दिस टू थिंग्स, द हार्ट विच वॉज नॉट मेल्टेड इन द फर्न्स एंड द डेड सॉलो हु वॉज लाइंग देयर। यू आर राइट, गॉड सेड यू आर राइट, खुदा बोला, भगवान बोला, तुम सही हो। दिस लिटिल बर्ड शैल ऑलवेज सिंग इन माई गार्डन ऑफ पैराडाइस। ये जो पंछी है ये हरदम मेरे बगीचे में गाएगा। पैराडाइस मीन्स वॉट, जहाँ पर खुदा रहते हैं, जहाँ पर खुदा रहते हैं, वो बर्ड को वहाँ पर दिन भर गाने के लिए दिया जाए। एंड द हैप्पी प्रिंस शैल प्रेज माई नेम फॉर एवर। हैप्पी प्रिंस विल ऑलवेज प्रेज माई नेम। और ये जो हैप्पी प्रिंस था, इसका जो ये दिल है, ये मेरा हरदम नाम लेते रहेगा। थैंक यू चिल्ड्रन, हैव ए नाइस डे एंड रीड दिस लेसन एज मैनी टाइम्स यू कैन। आफ्टर रीडिंग द लेसन फाइंड आउट द डिफिकल्ट वर्ड्स एंड यू विल कम टू नो हाउ द लेसन इज। आई होप यू ऑल हैव अंडरस्टूड। थैंक यू वेरी मच वंस अगेन।